दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Realme 3 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल दे। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल दे। बैक कवर खोलने के बाद इसको खींचना नहीं है, क्योंकि इसका फिंगरप्रिंट सेंसर का जो रिबन होता है वो मेन बोर्ड पे लगा होता है। तो वो रिबन निकाल कर इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेज है सारे पेज खोल ले। इसका जो बैक कवर है ये ब्लैक सा, इसी में आपका लाउड स्पीकर लगा होता है। ये एक ड्रम सा होता है। तो इसके पेच निकालने के बाद इसको ये निकाल दे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें आपका ये लाउड स्पीकर लगा होता है। तो ये बाज़ार से लेके इसमें दूसरा लगा ले। अगर इसमें आवाज़ स्लो जाती हो तो इसको ब्रश से साफ़ कर दे। अगर सफाई से ना हो तो फिर इसमें ये नया लगा ले और इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों आपने इस पर वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे। दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। और इसमें अक्सर छोटे बड़े पेच होते हैं, जहाँ से छोटे पेच निकाले थे वहाँ पर छोटे पेच लगाए, और जहाँ से बड़े पेच निकाले थे वहाँ पर बड़े पेच लगा ले। तो दोस्तों अगर इसकी आवाज़ स्लो हो तो उसके नीचे बैक कवर में भी इसके सुराख होते हैं, उसको खोल दे, उसको ब्रश से साफ़ कर दे। तो उससे आवाज़ तेज़ हो जाएगी। अगर उससे भी ना हो या बिल्कुल आवाज़ नहीं कर रहा हो तो फिर आपको ये तब्दील करना पड़ेगा। तो दोस्तों पेच लगाने के बाद इसका बैक कवर में जो फिंगरप्रिंट सेंसर है उसका रिबन मेन बोर्ड में लगा ले, और इसको बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा। ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।